दोस्तों अभी हम नैरोबी में है और यहाँ पे एक अंकल है जिसकी हालात बहुत ही दयनीय है। मैंने पहली बार ऐसे कोई व्यक्ति को देखा है। वैसे तो नॉर्मल है बट शारीरिक रूप से दिव्यांग है, वो उस साइड यहाँ पे है। तो चलिए उसके साथ हम डायरेक्ट बातचीत करने की कोशिश करते हैं। अब पूरा वीडियो देखना, शेयर कर देना। चलिए मेरे साथ। हेलो, हाउ आर यू? आई एम फाइन। व्हाट्स योर नेम? Ivan. Deep. Ivan. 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 Jamaica. Ni wapi? Uruma kona. Iko Bali. Toka hapa. Iko Bali. Oh, alafu wewe unaenda namna gani? Naenda kana gari. Oh, wewe bolta hai? Main idhar se dur rehta hu, gari usko chhod deti hai. Okay. Aur gadi chhod jati hai idhar aur ghar pe bhi chhod jati hai. Wapis. Acha, matlab iska koi vyavsay hai aise bhik mangna? Ye vena ombanga pesa. Iko business ama ve kona Iyo naombanga pesa. Naombanga pesa tu. Vena ntasimama kweli? Natembea katiko na mkono mnaniona. Oh, okay. So hii nafanyanga tangu utoto? Hii nilipata niko na miaka saba. Oh, miaka saba? Eh. Obolta hai, me puchta hu ke ye apke ghar mein kon kon hai, to obolta hai meri wife hai. Achha. Aur mere ko 7 saal te pehle ek bimari ho gayi thi. To bimari ke wajah se ye halat ho gayi. Nimepata problem ya hapa. Hiyo. Oh, hii inaitwa nani? Miguu kupoeka. Oh. Yeah. Toki yake amepata ama accident or something. Ndio tu ilikuwa ni ugonjwa tu wa polio. Oh, polio. Eh. Ye 7 saal te pehle wo usko polio ho gaya. Ye pag kaam nahi karta hai, idhar se pura kamar kaam nahi karta hai. Okay. Yeah, polio ke wajah se. Okay, samajh gaya. So usko humko jaan ek information milti hai. Pehle kya kaam karte the wo? Before miaka saba. Mera fanya kazi gani? Nilikuwa na miaka saba, nilikonjeka niko na miaka saba. Oh, okay, my mistake. Wo jabhi 7 years ka tha na, tabhi se ye ho gaya. Acha. Haan, meri mistake hai, yeah. Okay. Yes. To hum ये अंकल के लिए कुछ बेहतर कर सकते हैं, तो उसको पूछे कि उसको क्या नीड है, हम आपके लिए कुछ सरप्राइज गिफ्ट देना चाहते हैं, तो हम बेहतर कुछ कर सकते हैं आज। सो रफी क्या हूँ ना टोका बाली है ना टाका साइडिया वे कितुगानी ना टाका साइडिया सो इना सेमा इले कितुगानी वे ना टाका इले इको ना हजा साना तो ना कम इधर ना नहीं कार्य बुद्धिंदेशा kama nikipata pesa nafungua kazi yangu. Aha. Na natulia hapo polepole. Aha. Eh. Wo bolta hai mere ko jo wheelchair mil jaye, otherwise mere ko chota business ho jaye. Okay. To wo bhi kar sakta hu. Bilkul. Yeah. So aaj aur case mein kuch bhi tarike se. तो हमारे पास उसके लिए मतलब एक छोटा सा सरप्राइज है, तो हम उसको गिफ्ट करना चाहते हैं और साथ में उसका बिजनेस भी हो जाएगा। तो आप उस तरह से उससे बातचीत कीजिए, तो हमें थोड़ा टाइम दीजिए 1-2 घंटे का, तो हम वापस उससे मिलते हैं। उसकी पूरी सरप्राइज भी है और साथ में छोटा सा बिजनेस भी, जिस तरह से वैसे वो जो पैसे कलेक्ट करते हैं तो उसको एक रोजगार नया मिल जाएगा। Megojia kama 1 hour ama 1.5 hour. Sisi tena na Rudy. Iko na surprise for wewe. Oh. Wewe ta changa. Aya. Sawa. Sawa. Alafu wewe ta gojia wapi? Sio because hapa iko ta kwa traffic. Mtanipata tu hapa. Hapa ama ile gari sisi na simamisha. Ab 2 ghante wewe ta wewe na nini? Ta cross kweli. Na ta cross hapo. Okay. क्या बता रहे हैं? वो बोलता है इधर गाड़ी खड़ी नहीं कर सकते आप, तो मैं क्रॉस कर जाऊंगा और ऐसी जगह खड़ा होगा आपकी गाड़ी भी। ओके, तो आप वहाँ पे कर वो टायर्स का जो है ना उस साइड पे वो खड़ा रहे, वैसे बोल दीजिए आप। आप ही ना सिनेमा का आप। ओके।
ninaongea na polisi. Alafu kama wewe unangojea hapa. दोस्तों ये बहुत ही हमारे लाइफ का पहला एक्सपीरियंस है जो आज हम विदेश में आके कुछ ऐसे व्यक्ति को आज हमारी टीम ने देखा तो हम कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे भाई मेहनत करना जानता है, मेहनत करना चाहता है और बट उसके पास ऐसा कोई इक्विपमेंट नहीं है और आप उसके हालात आप देखिए, अभी जो आपने आगे देखा कि जिस तरह से वो चलते हैं, जिस तरह से अपने पैरों पर खड़े नहीं हो सकते, तो कुछ कोशिश की है। तो हमें 2 घंटे का टाइम लगेगा, उस भाई के लिए थोड़ा सा छोटा सा सरप्राइज़ है, तो हम कोशिश करते हैं एक भाई को नई जिंदगी मिले। या वॉक इट प्लीज ट्राई, ओके वहाँ से इधर और कम ऑन, या कम ऑन जिस। बहुत ही मुसीबत वाला काम होता है दोस्तों, ऐसे कोई दिव्यांग व्यक्ति को देखते हैं तो बहुत ही मुसीबत वाला काम है दोस्तों। बट चले कोई बात नहीं, सभी लोग समझदार है और यहाँ पे पूरी ट्रैफिक हो चुकी है और नैरोबी का फेमस लोकेशन है, मुझे भी नहीं पता है। बट चले अंकल के लिए कुछ बेहतर व्यवस्था करते, उसको एक सरप्राइज गिफ्ट ही देते, तो आप पूरा वीडियो देखिए और शेयर कर दीजिए। दोस्तों हमारा सरप्राइज गिफ्ट आ चुका है, तो चलिए अभी हम निकलते हैं। दोस्तों फाइनली हमारा सरप्राइज देख सकते हो कि कंप्लीट हो चुका है और चलिए भाई को आज एक नया रोजगार मिलेगा, साथ साथ में उसको जो ये दिक्कत हो रही है आप देखिए किस तरह से नॉर्मल लाइफ अच्छे से वो चल नहीं सकते, उसके लिए अभी एक जो साइकिल आ गई है जो है हाथों से चला सकते हैं, तो बहुत ही बेहतरीन रहेगा। आप पकड़ो तो अंकल, ओके नाउ दिस फॉर यू, दिस माय फ्रेंड इज कमिंग फ्रॉम इंडिया, पॉपड बाय चैरिटेबल फाउंडेशन इज गिविंग यू व्हीलचेयर। पहले आप इसको ट्राई कीजिए, फर्स्ट यू ट्राई टू सिट हियर, फर्स्ट यू ट्राई या ओपन द मंगवा मंगवाई तोवा तोवा कटासी, वाओ नाइस नो ना इको मजूरी, इको मजूरी का पैसा या इट इज टोटली इको वेरी गुड, ओ वाओ या वा का कोन लोकाई सावा ना जुआ कांडे था सीडियो है मीडिया को तो आप हाँ सिट कम ऑन, ओह वाव गुड ओके कंफर्टेबल कंफर्टेबल हाँ ये दिस वन हेड राउंड टू ये सर्कल ओके स्टील उसको बोलो जरा थोड़ा चल के दिखाए। This one side. Come on. तो दोस्तों आप देखिए काफी लोग इकट्ठा हो चुके हैं, आप देखिए पूरा अफ्रीकन पीपल अभी मेरे सामने देख रहे हैं नैरोबी के सभी लोग और वो भी शायद खुश हो गए। थैंक यू वेरी मच, वो बोलते हैं असांते साना, दैट मींस थैंक यू वेरी मच, नॉट थैंक यू, थैंक यू, दिस इज फॉर यू, या ओके मिलने के लिए, तभी हमने बोला था, तभी तेरे को विश्वास होता था तो बोलता है हाँ, इसलिए मैंने इधर मैं विश्वास करता था कि आप आएंगे। अच्छा पहले ऐसे कभी हुआ है उसके साथ जरा? कौन सा बेले नहीं, व्हील चेयर मानी नहीं बेले नहीं
Kama hii ya kwanza. Kama hii, hii ni ya kwanza. Lakini nakwaga, kama kukuja nayo huku, mpaka nipate mtu wa kunisukuma, naishi mbali suruma kona. Now you arrange. Mpaka niwe na mtu wa kunisukuma, ndio nikuje nayo huku kwa kazi. Obolta hai, ke ye first time mera ko mila hai. Aaj tak kabhi kisi ne? Nahin. Wow. Chale, koi baat nahi. इसको अच्छे से यूज करना यूज केयरफुली नटुमिया केयरफुली चुंगा इनी मलिया को इनी मारियांगु या नचुंगा तुमिया lakini ninakwambia kukuja nayo huku mpaka nipate mtu ambaye mkokua kuleta huku mpaka naye anataka ndio mtu mlipe utafanya namna gani kia bata re Sasa mimi ni pepiti, natumia tu kama huko niko hofu niko nyumbani. Hapa sasa naweza kunisaidia. Tumeta yere ni namna hii. Sasa ile wewe unakuja, wewe unataka enda choo ama nini? Wewe enda na hii. Alafu mtu atasaidia kwa weka kwa kiop chake asubuhi. Mje coach samajh mein nahi aa raha hai, mujhe lag raha hai ki ye sabhi log matlab kya baat kar rahe hai, kuch pata nahi upar se ja raha hai sab. Ha bataiye please. Ek aadmi mere ko rakhna padega jo mere ko ले जा सके लेके आए इधर घूमना है तो एक आदमी चाहिए तो मैं बोलता हूँ तू अरेंज करो इधर शाम को रख दो स्मॉल बिजनेस आपके लिए एक छोटा सा बिजनेस है हमारे पास चिंता पटिया फॉर द स्मॉल बिजनेस ही वेन स्किन ये ओपन दोस्तों आज एक छोटा सा विचार जो आपको समक्ष हम दिखा रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति जो अक्सर रोड साइड पे उसकी शारीरिक स्थिति सही नहीं होती तो वो भी पैसे मांगते हैं तो ये विचार बहुत छोटा है पर उसके ये जो अच्छे से वो करना चाहेगा शिद्दत से तो बहुत आगे बढ़ सकते हैं जिसको पैसे मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आज छोटा सा हमें इतनी जल्दी में थोड़ा अरेंजमेंट किया इसलिए जितना हो सकता है उतना किया क्योंकि हमारे लिए पूरा ये नया देश है नए लोग हैं तो उसके लिए थोड़ा मैनेज कर पाना थोड़ा मुश्किल है पर चले कोई बात नहीं अश्विन अंकल और उसके बड़े भाई किशोर अंकल दोनों भाइयों का सपोर्ट इतना है कि आज हम बहुत अच्छे से आसानी से कर सकते हैं और किसी की ज़िंदगी आप सोचिए कि जन्म से उसको एक पोलियो ग्रस्त के कारण इतनी बुरी परेशानियों के साथ वो घूमते थे आपने देखा किस तरह से वो चलते हैं किस तरह से रहते होंगे वो तो हमने पता नहीं है बट आप मुझे लग रहा है कि सच में ज़रूरतमंद व्यक्ति है ओके देखो आपका पहला बोनी हो गया व्यापार ओपन ये अंकल को 56 आया मुझे कुफनी हिवो मुंगो अटावापे मेंगी साना आपको बोर्ड आपको ज़्यादा दे ओके वो ब्लेस ब्लेसिंग देते हैं थैंक यू हेल्पिंग पीपल मतलब मैं तो कोई रूडी हेल्प दिस पीपल ओके या या टेक केयर एंड सपोर्टिंग दोस्तों आज फाइनली अंकल को रोजगार भी मिल गया साथ साथ में जो चलने की प्रॉब्लम थी वो भी सॉल्व हो गई बस आप भी इससे कुछ सीखिए और अपने आसपास लोगों की मदद कीजिए वीडियो इसलिए बनाते हैं कि आप इससे कुछ प्रेरणा लीजिए हमें कोई फेमस नहीं होना है कुछ नहीं करना है बट काफ़ी सारे लोग ये सीख के एक दूसरे लोगों की मदद करते हो हमें बहुत अच्छा लग रहा है पूरी नैरोबी के ये सेंटर है ये कौन सा लोकेशन है सर नैरोबी सर्विस सेंटर के सामने ये सर्विस सेंटर बहुत फेमस सर्विस सेंटर सर्विस सेंटर सर्विस सेंटर ओके ओके संजी थैंक यू ओके टेक केयर एंड कीप इट अप सासे तुम्हें मजूरी हाँ सी पटे सीधा सावा ये सीधा या कोई ईसा कुछ पटा मुगु बरिक्यू थैंक यू मजूरी साना मलेमावु का मैं मुफ्फा मुसाइदीये आई डोंट अंडरस्टैंड लैंग्वेज इज़ डिफरेंट ओके कुना वेंगी बच्चा वो कुना वेंगी मुफ्फा मुसाइदीये सुबुई जियोनी साथे जिसे कुजा वे अपना ले वो मैं होना मेरा भी आवाज़ चाहिए ओके ओके गुड थैंक यू टेक केयर या थैंक यू चले दोस्तों ओके
तो चले दोस्तों, फाइनली हमारा जो एक छोटा सा विचार था आपको दिखाने की कोशिश की है। आपने देखा किस तरह से वो चलते थे, किस तरह से उसको तफलीकें होती थी। शायद हमने कोशिश की है, वो यूज़ करे ना करे उसकी मर्जी है, बट हमने हमारी साइड से कोशिश पूरी की है। वो अपने आदत से जो मजबूर होंगे तो फिर से इसी जगह पे वापस मिलेंगे, पर जो उसको बदलना है, नई ज़िंदगी की शुरुआत करनी है, आज उसको एक मौका दिया है ईश्वर के माध्यम से। तो बस हम तो एक सिर्फ एक माध्यम है। थैंक यू सो मच। अश्विन अंकल, आप कुछ कहना चाहोगे? बस बहुत अच्छा काम हुआ। बिल्कुल, आप जब भी आए पहले दिन से बोलते थे, क्योंकि बारिश की वजह से इधर बारिश आ जाता है तो उसको थोड़ी तकलीफ होती है। तो लकी हम हैं आज कि हमने देखा और मिल गए। बिल्कुल, तो हमारा तुम्हारा पोपट भाई का सपना पूरा हुआ। थैंक यू सो मच, थैंक यू। चले दोस्तों, फिर से मिलेंगे नैरोबी के इस छोटी सी जगह पे। हम थोड़ी सी मस्ती के साथ इस दिन को बिताते हैं। थैंक यू सो मच। जय हिंद।